दोस्तों, हमारी पृथ्वी कई सारे अजीबोगरीब और रहस्यमय पक्षियों से भरी हुई है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ही एक रहस्यमय पक्षी के बारे में बताने वाला हूं, जो अपनी अजीब बनावट के लिए जाना जाता है। दोस्तों, इस पक्षी के चोंच पर दाढ़ी की तरह दिखने वाले रस्से बने होते हैं, जिसकी वजह से इसे बियर्डेड बिलबर्ड यानी कि दाढ़ी वाले बेलबर्ड के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, यह पक्षी कहाँ देखा जाता है जानने से पहले अगर आप हमारे भारत देश के राष्ट्रीय पक्षी मोर को प्यार करते हैं तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब करें। दोस्तों, यह बियर्डेड बिलबर्ड नाम का पक्षी उत्तरी दक्षिण अमेरिका में पाया जाता है।